हेलो चिल्ड्रन, वेलकम टू असा एजुकेशन। आज हम कर रहे हैं पोएम रेन ऑन द रूफ बी हाइव बुक से, ग्रेड 9 CBSE। इस पोएम को लिखा है कोट्स कीने ने। इस पोएम में जो पोएट हैं वो अपने बेड पे लेटे हुए हैं। उनको बाहर से बादलों की गड़गड़ाहट की आवाज सुनाई देती है। तभी अचानक से जो उनके आसपास के वातावरण की शांति थी वो भंग हो जाती है। जैसा लगता है कि गायब हो गई, क्योंकि बारिश शुरू हो जाती है। अब वो जो बारिश शुरू होती है उससे क्या है, जो उनकी टीन की छत थी उसमें बहुत ही बूंदों के गिरने से एक अच्छी सी साउंड निकलने लगती है। ये साउंड पोएट के दिल को छू जाती है। उन्हें बहुत सारी चीजें याद आती हैं। कुछ ऐसी यादें थी जो उनको बहुत ही सुख देती थी और कुछ ऐसी यादें जिससे वो काफी दुखी हो जाते थे। तो पोएट का यहाँ ये मानना है कि ये जो बारिश की आवाज थी ये उनके लिए बहुत ही ज्यादा आनंद देने वाली हो रही थी। पहले स्टेंजा में पोएट जो है डिस्क्राइब कर रहे हैं एक ऐसी रात जिसमें बारिश हो रही है। वो कहते हैं कि जो आसमान में तारे हैं वो एक तरह से गायब हो गए हैं, इनविजिबल हो गए हैं, क्योंकि उनको बादलों ने ढक लिया है। डार्कनेस का जो है हमेशा एक नेगेटिव इम्पैक्ट होता है और पोएट जो है वो भी इस ग्लूमीनेस से बच नहीं पाए हैं। उनको लगता है, वो बताते हैं कि जो डार्कनेस है वो उनको बहुत ज्यादा दुखी बना रही है, दुखी कर भी रही है। और वो देख सकते हैं कि ये जो इस टाइम पे बारिश गिर रही है वो ऐसा लगता है जैसे उनके इमोशंस जो हैं वो उनकी आंखों से बाहर निकाल रहे हैं। यानी कि बाहर बारिश हो रही है और उनकी आंखों से भी बिल्कुल बारिश की तरह बूंदें गिर रही हैं। तो वो एक ये बताना चाह रहे हैं कि जो रेन है और टीयर्स हैं वो एक तरह से उनके इमोशंस को दर्शा रहे हैं। इस समय खाली एक चीज जो उनको खुशी दे सकती है वो ये है कि उनका जो कॉटेज है उसके बेड में जो पिलो रखा है वो उस पे अपना सिर रखें और पूरी तरीके से अपनी जो दिन भर की थकान है उसे मिटाएं और सो जाएं। अब जो रूम है कॉटेज का वो बहुत छोटा है, उतना अच्छे से डेकोरेटेड भी नहीं है, सामान भी प्रॉपर नहीं है। तब भी ये जो रेन ड्रॉप है उसकी साउंड जो है उनको उस चीज का आनंद देगी जिससे उनका जो ग्लूमी मूड है, इनका सैड मूड है, उससे वो जो है बाहर आ सकते हैं। या उनके जो मन खराब हो रहा है उसको अगर अच्छा करना है तो ये जो आवाज है, जो सॉफ्ट सॉफ्ट आवाज आ रही है, इससे उनको जो है एक अलग तरीके की खुशी मिलेगी। नेक्स्ट स्टेंजा में पोएट बताते हैं कि किस तरीके से ये जो रेन ड्रॉप्स हैं इनकी जो तेज आवाज है वो कैसे जो रूफ की जो कह सकते हो आप स्किन है, यानी रूफ जिस मटेरियल से बना हुआ है उसके ऊपर बहुत तेजी से गिर रही है। हर साउंड जो रेन द्वारा हो रही है या करी जा रही है वो जैसे जैसे रिपीट हो रही है, यानी टप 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 हो रहा है, वैसे ही जो पोएट है उनके जो हार्ट है उसकी भी बीटिंग वैसे ही हो रही है। अब जो चीजें वो इमेजिन कर रहे थे ऐसा लग रहा था जैसे अब वो सब की सब जो है उनकी आंखों के सामने आ रही हैं। जब वो सॉफ्ट और कंटिन्यूअस फॉलिंग हो रही है जो रेन ड्रॉप्स की उनके रूफ पे, उसको सुनते हैं तो ऐसा लगता है उनकी सारी मेमोरीज जो है उनके पास वापस आ रही हैं। लेकिन वो जो है सारी मेमोरीज बिखरी हुई या अलग अलग नहीं है, बल्कि सारी मेमोरीज जो है उनकी ऐसा लग रहा है एक पैचवर्क की तरह सब एक दूसरे में ताना बाना की तरह बुन गई हैं। इस स्टेंजा में पोएट कहते हैं कि जो उनकी सबसे पहली मेमोरी है, जो उनको इस जो पैचवर्क उनका फॉर्म हुआ है उसमें वो एक्चुअली आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं जो सारी मेमोरीज हैं, क्योंकि वो सब जो है एक दूसरे में उलझ गई हैं। लेकिन जो उनको पहली मेमोरी जिसको वो आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं वो ये है कि बहुत साल पहले उनके बचपन में उनकी मदर जो है उनकी तरफ जिस तरह से देखती थी या उनके जो और भाई बहन है उनकी तरफ देखती थी जब वो सो रहे होते थे, और उनके में दिल में या उनके माइंड में बहुत जो है अच्छे अच्छे ड्रीम्स आ रहे होते थे। उनकी मदर जो है हर वक्त जैसे कहिए हर रात को जो है एक ऐसे पॉइंट से उनको देखती थी जैसे उनको लगता था कि अब वो जो है अगली सुबह तक उनको नहीं देख पाएंगी। पोएट को याद आता है कि उनकी जो मदर है वो किस तरीके से खास तौर से उनके ऊपर ही झुककर उनको देखती थी। ये मेमोरीज जो हैं बिल्कुल वैसे ही आ रही हैं, वैसे ही उनको सुनाई दे रही हैं जैसे कि जो रेन ड्रॉप्स है उनकी एक रिदम है, वो बार बार रिपीट हो रही है जब वो रूफ के ऊपर गिर रही है।
तो ये थी हमारी पोयम। आपको अच्छी लगी, समझ में आई? सब्सक्राइब करो माय चैनल आशा एजुकेशन। बाय।